समोसे को हमने बना ली। जैसे आलू की मैंने क्या किया कि 4 आलू एलुमिनियम का मैश कर दिया। इसमें मैं डालूँगी सॉल्ट 1 टीस्पून, फिर मैंने डालूँगी ये कुटी हुई लाल मिर्च। ठीक है, फिर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून, मैंने लाल कुटी मिर्च यूज़ की है, हाफ़ टी स्पून हम इसमें ब्लैक पेपर ऐड करते हैं। फिर मैंने इसमें 1 टीस्पून जो है ये है गार्लिक पेस्ट वो ऐड कर दी। इससे बहुत अच्छा मज़े का फ्लेवर बन जाता है। ठीक है, फिर मैंने इसमें 1 अदद इसमें नींबू जो है वो ऐड कर दिया। अब इसमें ये छोटी बड़ी कटी हुई अनियन चली जाएंगी, थोड़ी सी शिमला मिर्च चली जाएगी और थोड़ी सी ग्रीन चिलीज़ कटी हुई, और लास्ट में मैंने इसमें मोज़रेला चीज़ के ऐसे छोटे छोटे पीसेस कर लिए। ठीक है, वो मैं ऐड कर रही हूँ। तो बहुत मज़े के चीज़ समोसे बन जाएंगे हमारे, पोटैटो चीज़ समोसे। अब हम इसको इस बैटर को अच्छे से अपने हैंड क्लीन करके आप इसको मिक्स कर लें, सारा बैटर अच्छे से मिक्स हो जाए। 1/2 टीस्पून में ऑरिगेनो पाउडर भी मिक्स कर लें, तो बहुत मज़े का फ्लेवर आ जाएगा। अच्छे स्पाइसेस हैं इसमें, चीज़ भी है। तो वैसे समोसे तो आप लोग बनाते हैं आलू वाले, अगर आप इस तरह बनाएंगे इस वाले बैटर से तो आपको अच्छा फ्लेवर और डिफरेंट आएगा। मैंने आपको लास्ट वीडियो में अपने रोल बनाने सिखाए थे, चिकन वेजिटेबल रोल्स, बहुत मज़े के बने थे। आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक दें। और ये वाले भी आप बना के रख लें, ये आराम से फ्रीज़ हो जाते हैं। तो आप 2 हफ्ता 3 हफ्ता ये आराम से आप इसको फ्रीज़र में रख दें, और अब जब आपने इसको बनाना हो तो आप इसको डीप फ्राई करें और एंजॉय करें। तो अब हम इसकी रोल पट्टी मैं आपको बताती हूँ कि वो कैसे इसके साथ करना है। ठीक है, इस तरह मैंने तो ये मेज़बान है कोई स्प्रिंग रोल और समोसा रोल पट्टी मैंने ये ले ली है, ये इस शेप में आएगी। ठीक है, अब हमने क्या करना है कि हमने इसको बनाने के लिए हमने इस तरह शेप दी, फिर हमने इसको इस तरह करेंगे, फिर हम इसको इस तरह करेंगे। ठीक है, देखिए इस तरह से पाउच सा बन जाएगा जिसके अंदर आपने फिलिंग करनी है। अब आपने इस तरह उठाया बैटर, ठीक है, थोड़ा थोड़ा हम डाल देते हैं इसमें, तो हम इसके अंदर इस तरह फिल करते हैं। थोड़ा हम इसमें और डालते हैं कि इस तरह आप ये सीख भी लें कि ये कैसे छोटे वाले समोसे बनते हैं। चॉइस है आपने इसमें। अब नेक्स्ट टाइम हम इसमें कीमे की भी हम आपको बताएंगे। ठीक है, अभी हमने इस वक्त आलू के बनाएंगे। चलो जी, ये हमने बैटर डाल दिया। ठीक है, फिर हमने अब इसको इस तरह कर दिया, और हमने यहाँ पर हमने लगा देनी है थोड़ी सी, मैंने आटे की इस तरह पेस्ट बना दी ताकि हमारा समोसा निकले नहीं, और इस तरह इसको बंद कर दें। ठीक है, आप चाहें तो इधर से भी लगा लें थोड़ा सा, ताकि बैक साइड से भी इसका बैटर ना निकले और अच्छे से फ्राई हो जाए। ये देखिए, ये हमारी समोसा तैयार है। मैं आपको एक और बता देती हूँ। इस तरह ये देखें, हमारे पास इस तरह लेयर्स में आई हुई हैं सारे समोसे की पट्टियाँ, बहुत बारीक होती हैं ये, और ये देखें ये इस तरह की हैं। अब आपने फिर वही किया, नेक्स्ट मैंने इसको फोल्ड कर लिया यहाँ से ऐसे, एक हिस्सा ऐसे किया और ऐसे फोल्ड किया मैंने, फिर मैंने इसको इस तरह कर दिया। ठीक है, तो ये पाउच बन गया। फिर हम इसके अंदर डालते हैं ये हमारा बैटर थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि ये छोटे साइज़ के हैं तो इनमें इतनी स्पेस नहीं होती कि हम इसको बहुत ही ज़्यादा फिल कर सकें। तो ये हो गया हमारा। फिर हमने इसको जो है इस तरह पकड़ा इसी तरह से और इसको ऐसे किया बंद। ठीक है, फिर ये जो पार्ट रह गया हमारा
इस पे मैंने ये आटे का पेस्ट बना लिया, बहुत पतला नहीं बनाए, थोड़ा सा गाढ़ा। ठीक है, तो आप फिर इसको ऐसे करें और इधर से इसको ऐसे बंद करें। अगर आपकी बैक साइड जैसे आपको लग रहा है तो हम इस साइड से भी इसको कर सकते हैं थोड़ा सा, ताकि ऑयल बहुत ज़्यादा अंदर ना चला जाए। ठीक है, ऐसे तो सारे समोसे की शेप बन गई। इसमें हम डाल देते हैं ये हमारी फिलिंग। ठीक है, जो चीज़ पोटैटो और मैंने सारे आपको स्पाइसेस बनाए हैं, सिखाए हैं, वो डाल दें। फिर हमने इसको इस वाले सारे बैटर पे ये लगा दिया। ठीक है, आटा, अगर आपके पास कुछ और है वो मैदा, आप वो भी कर सकते हैं इसमें, पर मुझे लग रहा था कि ये बेस्ट है। तो फिर अब मैंने इसको इस तरह कर दिया बंद, और हमने इधर से इसको इस तरह रैप कर दिया, परफेक्टली बन गया। तो हमारे ये दोनों आइडियाज़ हैं, मैंने आपको पहले जो बताया वो वाला, एक मैंने आपको ये बताया, आपको जो अच्छा लगता है, क्योंकि 2-3 तरह का है, 2-3 तरह के शेप से बनता है ये, और बस प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। ये देखें, इधर से भी फिर जो आटा लगा था ये हमने बंद कर दिया। आप इसमें चिकन के बना लें, इसमें कीमा भी डाल सकते हैं आप, कीमा इसकी जगह पे इसमें कीमा करते हैं, तो एज़ इट इज़ ये, और ये प्रैक्टिस से बनते हैं, बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी तो ये सारे आपके इस तरह रेडी हो जाएंगे। मैंने क्या किया कि मैंने हाफ़ के आपको बता दिए, पोटैटो चीज़ वाले बन गए हमारे समोसे। ठीक है, अब मेरे पास 3-4 बोटियाँ चिकन जो मैंने सूप में डालते हैं वो मेरे पास बॉयल थी, जिसमें मैंने नमक, काली मिर्च और थोड़ा सा लेमन, ठीक है, और अदरक लहसुन वो डाल के मैंने चिकन को सूप के लिए बॉयल किया था। तो उसमें से थोड़ी सी बोटियाँ मैंने निकाल ली थी कि मैं इसको किसी भी समोसे वगैरह में फिल कर सकती हूँ। तो अब ये देखिए मैंने इसके रेशे कर लिए। तो एक बड़ा अच्छा ये आइडिया है कि जैसे यहाँ जहाँ आपने आलू के बनाए हैं, ठीक है, अब आप ये वाला बैटर जो है इसमें हाफ़ जो है इसी पोटैटो में आप इस चिकन को इसको इस तरह बारीक बारीक रेशो में करके, ठीक है, मिक्स, और इस तरह करके आप ये भी ऐड कर लें इसमें, तो आपके पास एक वैरायटी हो जाएगी। कुछ आलू वाले हो जाएंगे, कुछ इसमें आपके चिकन का बैटर भी चल जाएगा, तो वो भी बहुत मज़े के बनेंगे। तो मैंने आपको एक ही दिन में 2 तरह के 2 टाइप्स के समोसे सिखा दिए जो हमारे ये देखिए। अब हमने इस सारे बैटर को जो हमारा पोटैटो का था इसमें हमने ऐड कर दिया ये चिकन, इसको अच्छे से मैश कर दें। बाकी सारा कुछ वही है इंग्रेडिएंट्स हमारे पास, जो आलू का था जो मैंने आपको मैश करके बताया था, हमने सिर्फ चिकन ऐड किए। जो आप चाहें तो नमक, काली मिर्च डाल के भी बॉईल कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हमारे पास ये आ गया। अब हमने इसको सेम उसी प्रोसीजर से इसमें फिल करना, जैसे हमने एक ये लिया फिर से, ठीक है, और हमने इसको इस तरह किया, अनरैप किया, फिर हमने इसको इधर से इसका पाउच बनाना है, ठीक है। फिर हमने इसको यहाँ पे रख के यही सारा बैटर जो है हमने उठाएंगे थोड़ा सा, और हम इसके अंदर इसको इस तरह फिल कर देंगे, और फिर हम जो है इसको यहाँ पर हम लगा देंगे अपनी वो आटे वाली हमारी गम। हमने इसको इस तरह किया, ठीक है। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, ठीक है, और बेल का आइकन प्रेस करें ताकि सारी वीडियो आपको फ़ौरन मिलती रहे और आप सारा रमज़ान एंजॉय कर सकें, अपनी इफ्तार और सहर। अब हमने ये देखें इसको इस तरह कर दिया, और ये वाला पार्ट जिस पे आटा लगा हुआ है ये वाला भी, ये हमने इसको इस तरह कर दिया। देखिए परफेक्ट हमारा समोसा रेडी हो गया। ये हमारा हो गया चिकन और पोटैटो का समोसा जिसमें चीज़ भी है, चिकन चीज़ पोटैटो समोसा। चलिए अब हम कुछ ये बना लेते हैं, ठीक है। कुछ हमारी ये हो गई हैं, फिर हम इसको डीप फ्राई करेंगे, और हमारे अब इसी तरह हम चिकन का भी बना लेते हैं।